सलाम वालेकुम। हाँ भाई, तो जैसे मैंने पहले भी एक यूनिक वीडियो बनाई थी तो उस पे आप लोगों ने बहुत सपोर्ट किया था मुझे, तो आज अगेन एक नई प्लान के साथ आया हूँ। यहाँ पे हम बनाने वाले हैं मटका चिकन। ये भी मैंने फर्स्ट टाइम बनाई। सबसे पहले मैंने चिकन पे मसाला एंड ऑयल लगाया एंड थोड़ा सा ऑयल मैंने मटके में डाला। उसके बाद मैंने आटे से मटके को क्लोज किया एंड इसको पकाने में ऑलमोस्ट 40 मिनट लगे थे। एक बंदे ने तो ये भी कहा कि ये मटका टूट जाएगा क्योंकि मैंने इसको आटे से बंद किया था, लेकिन नहीं टूटा। आप भी ऐसा बनाना चाहते हो तो बिल्कुल बना सकते हो, लेकिन 40 मिनट से ज्यादा टाइम नहीं देना चाहिए। इसके साथ मैंने चावल भी बनाए जो बहुत स्पेशल बने थे। हाँ, बात की जाए इसके टेस्ट की तो वो तो नेक्स्ट लेवल था।